उनकी जो एक भरपूर किस्म की जो बरसात हुई है वहाँ पर, उसने बड़े लंबे चौड़े पैमाने पे पाकिस्तान में तबाही मचाई है। और आप सब ने देखा कि लोगों की फसलें बह गई खड़ी, जानवर लोगों के पानी में बह गए और 1000 से ज़्यादा कीमती जानों का नुकसान हुआ, घर गिरे और बड़ा एक लोगों के कारोबार तबाह हुए और पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना वो सड़कें, पुल और पता नहीं क्या क्या लंबा चौड़ा जो है ना वो नुकसान हुआ वहाँ का। और इसको एक ज़माना लगेगा कि हम इसको वापस जो है ना वो उसी डगर पे लेके आएँ। और साथ में जो आपके हमसाया ममालिक हैं उसने भी इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाया और उसने अपने डैमों से पानी जो है ना वो उसका अखराज हुआ और उसने भी एक वसी पैमाने पे जो है ना वो तबाही पाकिस्तान में मचाई। अच्छा, इस टॉपिक पे बात